Everyone, welcome to Emerald Junior College English Medium School, Petlawar. Today I will take a topic from English subject that is sound of C. C को किस साउंड में प्रोनाउंस किया जाता है आज मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताऊंगी। ये हर क्लास में बच्चों को इसमें प्रॉब्लम आता है कि किसी टाइम C को क प्रोनाउंस किया जाता है तो कभी C को स प्रोनाउंस किया जाता है। तो उसमें क्या डिफरेंट है, किस समय हम उसे क प्रोनाउंस करें और किस समय हम उसे एस प्रोनाउंस करें। स्मॉल क्लासेस में मोस्ट ऑफ बच्चों को सी का क साउंड ही बताया जाता है स्टार्टिंग में, क्योंकि यूकेजी फर्स्ट क्लास में बच्चों का स्टार्टिंग रहता है तो दैट टाइम उनको सिर्फ सी का क वाला साउंड बताया जाता है। धीरे धीरे उनके आगे स वाले साउंड्स भी आते हैं तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि कब के का साउंड आता है और कब एस का साउंड आता है। ये मोस्ट ऑफ बड़े बच्चों के साथ भी होता है, काफ़ी कन्फ्यूज़न उन्हें क्रिएट होता है। तो आज मैं इसका डिफरेंस बताऊँगी कि कब आपको के साउंड आएगा सी का और कब आपका सी का एस साउंड आएगा। सी का के साउंड जो होता है वो हार्ड साउंड होता है। मोस्ट ऑफ बच्चों को स्टार्टिंग में वही सिखाया जाता है, जैसे कैट, कोट, कप, क्यूब, ये के हार्ड साउंड है। बच्चा इजी गोइंग उन्हें रीड कर लेता है, बट कभी कभी बच्चों को इस टाइप के वर्ड आते हैं तो कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसे क्यों नहीं क से प्रोनाउंस किया जा रहा। इट मीन्स इसे क्यों किटी नहीं पढ़ा जा रहा है। ये क्या लिखा है, किटी? नो, इट इज़ नॉट अ किटी, इट इज़ सिटी। अब छोटे बच्चों के काफ़ी सारे क्वेश्चंस होते हैं, क्यों मम्मा, क्यों मैम, यहाँ कैट है और यहाँ किटी क्यों नहीं, ये सिटी क्यों पढ़ा जा रहा है। तो इसका एक डिफरेंस होता है, वो हमें बच्चों को बताना है कि के टू साउंड्स होते हैं, सी के टू साउंड्स होते हैं। के जब के प्रोनाउंस होता है सी में तो वो हार्ड साउंड होता है, और जब सी का एस साउंड प्रोनाउंस होता है वो सॉफ्ट साउंड होता है। इसका एक रूल है, सी को हम कब एस साउंड में प्रोनाउंस करेंगे, जब हमारे सी के बाद या तो आई, ई और वाई, इन तीनों लेटर में से कोई एक लेटर होता है, दैट टाइम वी प्रोनाउंस द सी इज इन अ एस साउंड। लेट वी सी, सी आई, सी ई एंड सी वाई। अब हम उसकी कुछ एग्जाम्पल देखेंगे जिससे हमको बहुत अच्छे से क्लियर होगा। सिटी, सी आई है इसलिए इसको कौन सा साउंड से रिप्रेजेंट किया है, एस साउंड से। सीमेंट, सी ई है तो इसे भी एस साउंड से प्रोनाउंस किया है। सर्कल, सी आई है तो इसे स किया है, लेकिन यहाँ पर आप देखिए इस स्पेलिंग में टू सी है, फर्स्ट सी आई एंड सेकेंड सी एल। सो सी आई है, सी के साथ आई ई वाई होता है तो सी को हम क्या प्रोनाउंस करते हैं, एस से इंडिकेट करते हैं, एस से उसका साउंड बोलते हैं। सो सी आई है तो सर्कल, सर्कल, यहाँ सी को क प्रोनाउंस किया है। वाई? बिकॉज ऑफ आफ्टर सी नो आई इज देयर, नो इज देयर एंड नो वाई इज देयर, सम अदर वर्ड इज देयर। अगर सी के बाद आई ई वाई नहीं होता है, इसके अलावा कोई भी लेटर होता है, दैट टाइम हम सी को क ही प्रोनाउंस करेंगे। सो हमारा इस एक स्पेलिंग से दोनों ही चीज़ें क्लियर हो गई। सी आई सो सी एस एंड सी एल सो क। आगे हम और देखते हैं एक और, साइकिल। सेम थिंग इज हियर, सी वाई है तो इसे साई पढ़ा है, कल सी एल है तो इसे क पढ़ा है। सो सी के साथ आई ई वाई रहता है तो उसे एस प्रोनाउंस किया जाता है, और सी के साथ अदर वर्ड्स होते हैं आई ई वाई को छोड़कर तो उसे क प्रोनाउंस किया जाता है। आई होप आपको सी का साउंड बहुत अच्छे से क्लियर होगा कि कब हमें उसे क साउंड से रिप्रेजेंट करना है और कब हमें उसे एस साउंड से प्रेजेंट करना है। सो कुछ इस टाइप की आप वर्ड्स बच्चों को कहिए कि कुछ वर्ड्स इस टाइप से वो अपने खुद से मन से बनाएं, ताकि उन्हें दोनों के बीच में डिफरेंस पता चले और इसी तरह उन्हें प्रैक्टिस कराएं। आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और आपको बहुत अच्छा भी लगा होगा। बच्चों के लिए भी बेनिफिटेड है और ये पेरेंट्स के लिए भी बेनिफिटेड है, क्योंकि बच्चों की बहुत सारी क्वेरीज होती हैं
हर समय उनके क्वेश्चंस, हम कोई भी चीज़ एक्सप्लेन करते हैं तो उनके क्वेश्चंस रेडी रहते हैं, तो हम उनके क्वेश्चंस का बहुत अच्छे से इस चीज़ को जवाब दे सकेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू वेरी मच।